क्या 4 साल से छोटे बच्चों को हम कफ सिरप दे सकते हैं? अक्सर मुझसे ये पेरेंट्स सवाल पूछते हैं। कफ सिरप, जो ओटीसी कफ सिरप्स होते हैं, ओवर द काउंटर ड्रग्स, वो हम बच्चों में बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं। इंडियन अकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स, अमेरिकन अकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स एंड WHO के द्वारा ये रिकमेंडेड नहीं है। यदि आपको कोई भी कफ सिरप देना है तो आप सबसे पहले पीडियाट्रिशियन को दिखाएंगे। अगर पीडियाट्रिशियन को जरूरी लगा तो वो दे सकता है, नहीं तो आप नॉर्मल सलाइन ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप कफ सिरप जो पीडियाट्रिशियन रेकमेंड करेगा सिर्फ वो दे सकते हैं। अगर डॉक्टर को जरूरत लगेगी तो वो एंटीबायोटिक भी दे सकता है, निबलाइज करवा सकते हैं बच्चे को, स्टीम इनहेलेशन करा सकते हैं बच्चे को, लेकिन खुद से ओवर द काउंटर ड्रग नहीं लेना चाहिए। उससे कभी कभी बच्चे को ड्राउजीनेस हो सकती है, कभी कभी बच्चे को सिडेशन हो सकता है, और अगर ओवरडोज हो गई तो बच्चे को कुछ भी हो सकता है। ऐसे में आपको सिर्फ पीडियाट्रिशियन की सलाह लेकर के कफ सिरप देना है 4 साल से नीचे के बच्चों को। इससे संबंधित कोई भी सवाल आप पूछना चाहें तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं DM। थैंक यू।